हाथी का दो दांत होता है, एक दिखाने के लिए और एक चबाने के लिए। क्रिश्चियन कम्युनिटी के सामने में जाके दिखाने का अपना दांत को दिखा के बोलता है ये एक्ट खराब है, रिपील करना है। और इंडिजिनस पे एक्ट का उधर में जाके बोलता है कि चबाने के दांत का अंदर में बैठकर ये एक्ट को लागू करना है। ये हाथी का दांत का जैसा हमारा मुख्यमंत्री है। आप मेरा पेरेंट्स है, इसलिए पेरेंट्स जो अपना चाइल्ड को इक्वली ट्रीट करना है, इक्वली ट्रीट करना है। किसी को आप दूध पिलाएगा, किसी को जहर पिलाएगा, ऐसा बोलने के लिए है ही नहीं, क्योंकि आत्मा में एक दूसरे को बात करता है बोला। क्योंकि वो भी मेरा पेंटिकोस्ट से बिलोंग करता है, मेरा ही एमएलए है, तो मैं जो सोचा वो बात क्या, तो मैं इसलिए उसको बार बार बोला आप बोलो बोला। लेकिन फिर यहाँ में हम बोलते हैं। को बराबर बॉयल सब्जी खिलाए, किसी को क्या है ड्राई भाजी वाला सब्जी खिलाएगा, किसी को क्या है बॉयल वाला खिलाएगा, ऐसा नहीं होना, इक्वली ट्रीट करना है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग का मेरा 5 बच्चा हो गया, 5 बच्चा में अरुणाचल क्रिश्चियन फोरम का एक प्रोटेस्ट रैली है हंगर स्ट्राइक के नाम में। लेकिन हम मसीह लोग हंगर स्ट्राइक ये साइड गलती में बोला होगा, हम इसको हंगर स्ट्राइक नहीं बोलते, हम इसको फास्टिंग प्रेयर बोलते हैं। आज हम यहाँ भी जो भी बात कर रहा है, हम लोग प्रेयर के तौर पे आया है और अरुणाचल गवर्नमेंट के लिए हम लोग प्रार्थना करेगा। सुबह हमने सब मसीह लोग करता है और हम भी प्रार्थना के लिए आया है। जैसे है ये अपरा जो है आप सबको भी मालूम है, ये रेस्ट्रिक्शन है आपका अरुणाचल प्रदेश फ्रीडम रिलीजन से। ये बोलने में तो सुनने में अच्छा लगता है, ये फ्रीडम है बोला, यहाँ फ्रीडम नहीं है। ये रोल इसलिए स्पेशली ये क्रिश्चियन का अगेंस्ट में बन रहा है। जितना तक मेरा समझ में साइड हो सकता है, मेरा समझ गलती भी हो सकता है, लेकिन इतना मैंने जानता है, मेरा जानकारी का मुताबिक ये हमारा मसीह का खिलाफ है। तो हम चाहता है, एसीएफ चाहता है कि किसी कम से कम विश्वास को तो अरुणाचल गवर्नमेंट हमें रेस्ट्रिक्ट नहीं करना चाहिए। हमें जिस प्रकार से हमारा खुशी होता है तो अपना हिसाब से विश्वास करना चाहिए, क्योंकि विश्वास कोई दिखाई देने वाला चीज नहीं है, ये कोई सॉलिड नहीं है कि किसी को हार्म करेगा। ये मेरा आत्मा का बात है, ये मेरा सोच का बात है। तो इसलिए हमें जिस मसीह को उनको विश्वास करने में मना करना, रेस्ट्रिक्शन देना, आप पीछे से करो या आगे से करो, रुकावट तो रुकावट है, हरासमेंट चल रहा है। तो आने वाले दिन में और भी ये आगे बहुत खराब होने जा रहा है। क्या डेवलपमेंट का कोई काम नहीं है। बीजेपी का स्लोगन है, आप सबने भी सुना होगा, बहुत मशहूर से, लोग बहुत अच्छा पाता है, ताली मारता है। बीजेपी का फर्स्ट स्लोगन क्या है? पहला हमारा देश बचना चाहिए बोलता है, पहला देश बचना चाहिए, उसका बाद में पार्टी बचना चाहिए बोलता है, उसका बाद में इंडिविजुअल बचना चाहिए बोलता है। फिर 2024 को फिर बोलता है ये एक्ट को हम रूल बना के फिर ये करके लागू करेगा बोलता है। हमारा राज्य का चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू ने 2 शब्द कहा, डबल स्टैंडर्ड, उसको इंग्लिश में डबल स्टैंडर्ड बोलता है। हाथी का 2 दांत होता है, एक दिखाने के लिए और एक चबाने के लिए। क्रिश्चियन कम्युनिटी के सामने में जाके दिखाने का अपना दांत को दिखा के बोलता है ये एक्ट खराब है, रिपील करना है। और इंडिजिनस पे एक्ट का उधर में जाके बोलता है कि चबाने के दांत का अंदर में बैठकर ये एक्ट को लागू करना है। ये हाथी का दांत का जैसा हमारा मुख्यमंत्री है। और दूसरा चीज, ताले मत बना, ये अपरा एक्ट को जुड़ जबरिया में लॉ बना के, कानून बना के, रेगुलेशन बना के बनाएगा बोल के लागू, उसका पीछे में दूसरा वाला और एक्ट है। दिल्ली पार्लियामेंट में पास करता है यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी को अरुणाचल में लागू नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ में यूसीसी में ज्यादातर उसका लॉ सिस्टम सब कुछ जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड में सब हिंदुत्व आइडियोलॉजी है, हिंदुत्व सिस्टम है।